सो गाइस, इस वीडियो के अंदर आज मैंने एक रोटरी इंजन के रोटर को आज इलुस्ट्रेट करने वाले हैं। सो गाइस, जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। एंड गाइस, इसी के साथ साथ अपने साथ एक बहुत बड़ी दिक्कत हो जाती है कि अपनी जो रिकॉर्डिंग जो होती है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग एकदम से स्टॉप हो जाती है और मुझे पता भी नहीं चलता है। गाइस, इसी के साथ हमने रोटरी इंजन का जो रोटर होता है वो हमने पूरा का पूरा इलस्ट्रेट कर दिया है। सो गाइस, आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, अपने दोस्तों से शेयर भी कर सकते हो। मैं मिलता हूं तुम्हें दूसरी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, बाय बाय।